मेरे प्यारे चंदन जी, आपको कोई दिल से याद कर रहा है चंदन जी। प्लीज अपना कॉल उठाइए ना। चंदन जी, प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज पिक अप द कॉल। चंदन जी, हम आपसे बहुत प्यार करते हैं। चंदन जी, दिल से प्यार करते हैं, दिल से निभाएंगे जब तक जिंदगी है। चंदन जी, हम आपको ही चाहेंगे। प्लीज पिक अप द कॉल। आई लव यू चंदन जी। आई मिस यू चंदन जी।